सदा भवानी दाहिनी गौरी पुत्र गणेश पांच देव रक्षा करें ब्रह्मा विष्णु महेश। चकुआ बोल गया सागर में, बोला हंस समंदर पार, बोली मछला शीश महल में, आला मंडली की नाद, हाथ जोड़ कर मछला बोली मैं सासों की ले बलाय। जब से आई गढ़ महवे में मैंने कुछ देखा है ना, लगा महीना अब सावन का और सब फूल रही फुलवार, आज हरियाली है महवे में और है तीजों का त्योहार। सैर करा दे मुझे बाग की, बाग नौलखा दे दिखलाए, बाग नौलखे की सैरों में मेरा झूला दे डलवाए, मेरा झूला दे डलवाए। मुझे झुला दे तू बगिया में, तेरा गुण भूलूंगी ना, इतनी सुनकर दिबला बोली मैं दुल्हन की ले बलाए। ऐसी बातों को मत बोलो क्यों तेरी मत मारी करतार, घर के बाहर नहीं जाती है तिरिया पाट बंदनी नार, ना डर है तुझको बालम का ना कुछ इज्जत की परवाह, बेहया हो गई रागो मच्छ की तुझको शरम आबती नार, भरी जवानी कुछ ना सूझे तुझे इश्क ने लिया दवाए, चुटिया पकड़ी क्यों होनी ने क्यों जम चढ़े भोजों पर आए, क्यों जम चढ़े भोजों पर आए। इधर है दुश्मन संबल वाला नौलक घोड़ा कई हजार, उधर है दुश्मन बसे कड़ंगा राजा माणो का सरदार, उधर वो दुश्मन ज्वाला सिंह है राजा पथरी गढ़ का राय, चारों तरफ बसे हैं दुश्मन अपना कोई समीपी ना, धोखा गुजर जाए बगिया में कुछ नहीं रहे हमारी बात, ये मशहूर जगत में हो जाए मछला भगी किसी के साथ, नेक काम को देर लगे है बदनामी जल्दी हो जाए, तुझे बावली कर दी नारायण क्यों तेरी अकल गई बोराए, क्यों तेरी अकल गई बोराए। बात बिगड़ जाए गढ़ महवे की फिर मर जात बंधेगी नाय, बामनगढ़ की जो चौधर है सारी मिले खाक में जाए, एक झूले की क्या गिनती है दोहरे झूले ढूंढलवाए। नाम न ले तू वहां जाने का मैं दुल्हन की ले बलाए, चंदन मंगवा ले महलों में और हिंडोले ले डलवाए, बोला सहेली शहर अपने की अपना लेते भार करार, इतनी सुनकर मछला जल गई ज्यों बारूद आग लग जाए, सुर की छाए गई चेहरे पर गुस्सा भरा बदन में जाए, गुस्सा भरा बदन में जाए। शेर दहाड़े ज्यों जंगल में भौंके नाग बामी में जाए, बिजली चमके ज्यों अंबर में बादल गरज गरज रह जाए,
यह गत हो रही रानी मचला की अब कुछ रहा ठिकाना ना। मारी दोहत्तड़ जब छाती में जैसे कला कबूतर खाए, हार नौ लगे की लड़कू की हीरा गर्दन का ढिग जाए, खिसक के बाजू भोज डंडों से वो चुड़ियों पर पहुँचे जाए। आंसू निकल पड़े रानी के मुँह से बात निकलती ना, खिलकी बंद गई रानी मचला की आंसू गिरे धरन पर जाए, आंसू गिरे धरन पर जाए। सासू सासू को ललकारा अब तुम सुन लो कान लगाए, किस्मत फूट गई मछला की जो महवे में ब्याही आए, लगा महीना अब सावन का और हरियाली फूली आए। सारी तिरियां गढ़ महवे की अपनी तीजो रही मनाए, खून सोंग महलों में पड़ गया मेरा सुन चलाते भाग, या तो झुलावे मुझे बाग में या नहीं मरूं कटारी मार, बांध के गठरी में पत्थर की और नहीं मरूं कुए में जाए, हत्या दूंगी गढ़ महवे में सबकी कुली नरक में जाए, सबकी कुली नरक में जाए। क्या कहीं मर गया ताला सैयद शहर बनारस का सरदार, क्या कहीं मर गया धवल उदय चंद जो मेरा हुआ नहीं तेवार, छोटे मोटे की नहीं बेटी और कुछ नीच जात की नाय। मैं बेटी हूँ रजपूतों की शंका करूँ काल की नाय, या तो झूलूंगी बगिया में नहीं मैं मरूं कटारी मार, रानी मचल गई महलों में एक मानती ना, बहुत सा समझाया देवला ने उसकी समझ में आया ना, जो कुछ हक है समझाने का वह सब दिया उसे समझाए, वह सब दिया उसे समझाए। बोली मछला जब ललकारी और सासों से कहा सुनाए, हंस निकल गए गढ़ महवे के यहाँ कोई रहा सूर मानाए, अब मैं जाती हूँ सिर से को देवर मलके के दरबार, बड़ा भरोसा मुझे मलके का करवा दे मेरा त्योहार, बाग नौलखे की शहरों में चंदन झूला दे गढ़वार, मुझे झुलावे सिर से वाला और किसी के बस की ना। इतनी बात सुनी देवला ने रानी गई सना का खाए, सुर्खी छाए गई चेहरे पर गुस्सा भरा बदन पर छाए, गुस्सा भरा बदन पर छाए। बहू तेरी मती मारी गई है, नहीं जाना है वहाँ, तू नहीं जाएगी वहाँ। मैं जो समझती हूँ वो तुम नहीं समझती। मैं क्या नहीं समझती? बांदी! प्रणाम माता, मेरे लिए क्या है आदेश है? बांदी जाओ, उधर को बुला कर लाओ। जो आज्ञा माता। हाँ तो भैया ये स्वभाव, मछला की सब बात सुन के बांदी उदल के महल में पहुंची और उते उन्हें का देखो, जहाँ सिंहासन था आला का बांदी झुकी सामने आए, पांच कदम से करी कोरन से आगे शीश नवाया जाए, नजर घूम गई नर उदल की और बांदी को देखा जाए। बोला उदल तब बांदी से, बांदी सुन लो कान लगाए, कैसे आई तू बंगले में हमको जल्दी दो बतलाए, हाथ जोड़ कर बांदी बोली ओ महाराज बना पर राज, बादल फट गए रनवासों में बेड़ा कौन लगा बे पार, रानी मचल गई महलों में जिसका नाम मचल देनार, जिसका नाम मचल देनार। बहुत सा समझाया देवला ने कहना एक मानती ना, तुझे बुलाया है माता ने जल्दी चलो बना पल्ला, इतनी बात सुनी बांदी ने उदल जल्द हुआ तैयार।
एक हाथ में ढाल उठाई, दाहिने हाथ लई तलवार, चल पड़ा उदल अब बंगले में सीधा रंग महल को जाए। प्रणाम माता जी, कहिए किस लिए याद किया? उदल, अपनी भाभी को समझाओ, इसकी मति मारी गई है। भाभी, क्या बात है, किस लिए उदास हो? लाला, हमारी सभी सखियां तीजा का त्योहार मनाने नौलखा बाग जा रही हैं, हमें भी जाना है। अच्छा अच्छा, तो सहेलियां नौलखा बाग जा रही हैं, भला क्यों? झूला झूलने। अच्छा, तो हमारी भाभी भी झूला झूलने जाएंगी? हाँ। भाभी, अगर आपको झूला ही झूलना है तो यहाँ महल में ही चंदन के झूले लगवाए देते हैं, जहाँ अपनी सहेलियों के साथ आप शान से झूला झूल सकती हैं। नहीं, हमें झूला झूलने नौलखा बाग ही जाना है। वो तो ठीक है भाभी, लेकिन। लेकिन क्या? भाभी, नौलखा बाग के आसपास दुश्मन घूमते रहते हैं, वहाँ आपकी जान को खतरा हो सकता है। तो ठीक है, वहाँ खतरा हो सकता है और तुम्हें दुश्मनों से डर लगता है, तो तुम चूड़ियाँ क्यों नहीं पहन लेती? भाभी! शारदा भवानी की कसम, आपकी जगह किसी और ने ये बात कही होती तो हम अपनी तलवार से उसकी गर्दन कलम कर दिए होते, लेकिन आप हमारी भाभी हैं, इसलिए। लाला, हम तुम्हारे इतने काम आते रहते हैं, तुम हमारा इतना काम नहीं कर सकते? नौलखा बाग ले चलो, अगर तुम नहीं लेके जाओगे तो मैं कटार मारकर अपनी जान दे दूंगी। अब यह काम पड़ा भाभी का, मेरा रोते भार कराया, तो झुला दो मुझे बाद में और नहीं मैं कटारी मार। इतनी बात सुनी मछला की, उदल गया सना का खाए। सुर्खी उड़ गई है चेहरे की, जर्दी गई बदन पर छाए, फिड़ली कांप गई उदल की, हिलने लगे बतीसों दांत, हिलने लगे बतीसों दांत। जब रानी ने कही ये बात, भाभी भाभी को ललकार, भाभी ने बुलाए, ऐसी वाणी को मत बोलो, मेरे जाने में नहीं समाए। बाबरी कर दी क्यों नारायण, क्यों जम चढ़े हैं सिर पर आए, चुटिया पकड़ी क्यों होनी ने, क्यों यमराज चढ़े सिर आए, काल के राजी ने क्यों गिरा, सर पर रही मौत मंडला, लेखा चुक गया धर्म राज के, कागज रहे राम के नाम, जो तू भूखी है झूले की, मैं भाभी की ले उबलाए, मैं भाभी की ले उबलाए। चंदन मंगवा ले महलों में, यहाँ हिंडोले ले गड़वाए, जितनी तिरियां हैं महवे की, शीस महल में लो बुलवाए, सारी तिरियां जो हैं संग में, अपनी तीजों ले मनाए। भारी राजा की बेटी हो, तुमको जेवा देता नाय, बाहर कदम धरो महलों से, ऐसा तुम्हें मुनासिब नाय। इतनी सुनकर मछला जल गई, जैसे उगल पड़ी तलवार, नदी नर्मदा का जल गरजे और संग की गरजे है दार। अब मैं जाती हूँ सिर से को देवर मलके के दरबार, देवर मलके के दरबार। बात तुम्हारी नहीं मानूंगी,
चाहे लाख धरो अवतार। इतनी सुनकर उदल जल गया ज्यो बारूद आग लग जाए। जल्दी उड़ गई है चेहरे की सुर्खी गई बदन पर छाए। रोंदा मस्का भोज डंडों का गुस्सा भरा बदन में छाए। बैठा हो गया है तलवार उठाए। तब ललकारा है मछला को भाभी तेरा बुरा हो जाए। नाता लगाती है भाभी का नहीं जमघट में देव पहुँचाए। कड़वा पानी है महुए का हमसे बोल सहा ना जाए। हमसे बोल सहा ना जाए। शिवानी को मत बोलो बोली गई कलेजा खाए। करो तैयारी अब चलने की भाभी मेरी मछल देना। इंद्र छोड़ जाए इंद्रासन को और कैलाश छोड़ शिव जाए। पर ना छोड़ू तेरे डोले को जो मेरा नाम उजय चंद्राय। बाग नौलखे की शहरों में अपना झूला डालो जाए। इतनी बात सुनी उदल की मछला बहुत खुशी हो जाए। फूल के रानी गदगद हो गई फूली अंग में नहीं समाए। मैं कुर्बान तुम्हारे ऊपर पानी पीऊं बार के जाए। पानी पीऊं बार के जाए। बांदी बांदी तो बांदी की ले बलाय। देव बुलावा सब नगरी में मेरी सखियों को लाओ बुलाय। इतनी सुनकर बांदी चल पड़ी और सखियों पर पहुंची जाए। गली गली में फिरे घूमती और सखियों को रही सुनाए। आज त्योहार लगा तीजों का झूलने जाए मछल देना। जो जो सहेली है मछला की कामिनी जल्दी करो सिंगार। यह मन मान गई तिरियों के जब हृदय में गई समाए। यह मन मान गई तिरियों के जब हृदय में गई समाए। कोई बारह कोई बीस की सब सखियां हैं जवान। चढ़ी जवानी झूमती जिनका नहीं बयान। कोई कोई बारह कोई अठारह और कोई बीस बरस की जवान। अलहड़ जवानी की मत वाली जिनका नहीं हो सके बयान। दो चार बुढ़ियां अस्सी बरस की जिन पर उठा न बैठा जाए। सज सज डोले सब तिरियों के रंग महल में पहुंचे आए। सज कर मछला ऐसी हो गई जैसे उगल पड़ी तलवार। हीरा धीवर को बुलवा कर कहने लगी मछल देना। करो तैयारी अब चलने की डोला जल्द करो तैयार। इतनी सुनकर हीरा धीवर डोला जल्दी लिया सजाए। डोला जल्दी लिया सजाए। मछला बैठ गई डोले में जिसमें सोलह लगे कहार। पीछे डोले हैं सखियों के आगे चली मछल देना। चल पड़े डोले अब महुबे से और वह बड़े अगारी आए। करी तैयारी नर उदल ने अपने लिए हथियार लगाए। हाथ जोड़ कर कह माता से मैं माता की ले बलाए। आज्ञा दे दो अब उदल को मैं भाभी को लाऊं झुलाए। इतनी सुनकर दिबला बोली बेटा सुनो उदय चंद्राय। चारों तरफ बसे हैं दुश्मन अपना कोई समीपी नाय। अपना कोई समीपी नाय। जा रहे हो हमारे खानदान की इज्जत अब तुम्हारे हाथ में है।
आप निश्चिंत रहें माताश्री, भूतल के रहते हुए भाभी मचला पर कोई आंच नहीं आ सकती। चौकस रहियो तुम मछला से मत कोई दुश्मन पहुँचे आए, नाम डूब जाएगा महबे का फिर मर जात बनेगी नाय। लौट के जवाब दिया उदल ने माता सुन लो कान लगाए। बैठी रहियो तुम महलों में तुमको कौन पड़ी परवाह, चार घड़ी और सवा पहर में दाखिल हुआ बाग में जाए। बाग नौलखे की सैरों में जब सब डोले पहुँचे जाए, मछला उतर पड़ी डोले से गुरु अमरा का ध्यान लगाए। जितनी सहेली थी मछला की बाग के अंदर पहुँची जाए, बाग के अंदर पहुँची जाए। कोई कोई तोड़ रही फूलों को और कोई मन में रही मुस्काए, बहुत खुशी तिरियों को हो रही और आपस में रही इठलाए। ऊंचा सा टहना देख बाग में उसमें झूला दिया डलवाए। सोने चांदी की पटरी है जो झोंटों में धरी जमाए, बन गया सब तिरियों का जैसे घटा टोप हो जाए। कोई झूले कोई झोंटा दे कोई मछला को रही है झुलाए, राग छत्तीसों तिरिया गावे कानों भनक सुनी ना जाए। बड़ी खुशी से रानी मछला की अपनी तीजें रही मनाए, अपनी तीजें रही मनाए। होनी हो करके रहे कोई बचता ना, जो मर्जी भगवान की कोई पार न पाए। होनी होनी रहे होकर कोई होनी से बचता ना, जो कुछ मर्जी नारायण की बिन हुए टले है नार। अब मत कट गई नर पूदल की होनी बैठ मूड पर जाए। बोला उदल रानी मछला से भाभी। कहो लाला। आप निश्चिंत होकर झूला झूलिए, यहाँ कोई संकट नहीं, तब तक हम शिकार करके आते हैं। ठीक है लाला। चला गया बेले को मचला रही अकेली चाय, खुशी मना रही है सब तिरियां ऊंचे झूले रही उड़ाए, ऊंचे झूले रही उड़ाए। पुरवा हवा चले सावन की सारी वनस्पति लहराए, झोंका लग जाए जब पुरवा का चुनरी मछला की उड़ जाए। घूंघट उड़ गया है मछला का चेहरा दमक दमक रह जाए, घूंघट उड़ गया है मछला का चेहरा दमक दमक रह जाए। ऐसी झलक पड़ी चेहरे की जैसे बिजली कोंदा खाए, वहाँ इलाका था पथरी का जहाँ पर भाग दिया लगवाए। ज्वाला सिंह पथरी का राजा पहुँचा शिकार खेलने आए, चमक मचल दे के चेहरे की लग गई ज्वाला सिंह को आए, लग गई ज्वाला सिंह को आए। कहीं बिजली है अंबर में ना नंगी चमकी तलवार, कैसी झलक लगी कोंदे में निकली मेरे कलेजे पार। भारी फिकर हुआ राजा को मैं कर रहा हूँ सोच विचार। ना कहीं बादल दिखाई दे रहे
ना कहीं काली घटाएं, आखिर ये बिजली चमकी कहां से, इसका रहस्य क्या है? इतनी सुनकर घोड़ा बोला राजा, राजन मैं बताऊं, ये मछला के खूबसूरत चेहरे की चमक है। मछला? ये मछला कौन है रे घोड़े? जानते नहीं राजन? ये मछला एक सुंदर औरत है, कमसिन और हसीन। वाह वाह, बहुत खूब रे घोड़े। हे राजा, सावन का महीना है, इसलिए मछला तीजों का त्योहार मनाने नौलखा बाग आई है, और उसके साथ में उसकी सभी सहेलियां हैं जो झूला झूल रही हैं। अच्छा, और सुनो राजन, जब जब मछला मुस्कुराती है तब तब उसकी सुंदरता कयामत ढाती है, और तभी आकाश में ऐसा लगता है जैसे बिजली चमक रही हो। मछला बहुत खूबसूरत है राजन। घोड़े, तेरी बातें सुनकर मछला को देखने को जी चाहता है रे। खबरदार राजा, ऐसी गलती मत करना वरना बहुत पछताएगा। जानता नहीं वह आला की पत्नी है? अब तक उसे देख ना पाया, ये कसूर मेरा है या तेरा पता नहीं, लेकिन उसके हुस्न को देखकर उस पे मर जाने को जी चाहता है रे। अरे ओ राजा, क्या तेरे राज्य की स्त्रियां मर गई हैं जो तू मछला से इश्क फरमा रहा है? ऐसी हरकत मत करना वरना युद्ध हो जाएगा। खबरदार घोड़े, जानता नहीं मैं देवी का भक्त हूँ, मुझे युद्ध में कोई हरा नहीं सकता। मेरी तरफ से देवी लड़ेगी, देवी समझे? ए, गर्व की बातें मत करो, आज तक किसी का गर्व रहा है जो तेरा रहेगा? बंद कर अपनी जुबान, हम ज्वाला सिंह हैं, राजा ज्वाला सिंह। लगता है बांगड़ू गया काम से। मेरा नाम ज्वाला सिंह है, ज्वाला सिंह। अब मत कट गई ज्वाला सिंह की होनी बैठ मूड़ पर जाए, बहुत सा समझाया घोड़े ने राजा एक मानता ना। चल पड़ा घोड़ा अब आगे को, दाखिल हुआ बाग में जाए, जहाँ पर झूला था मछला का, घोड़ा डटा सामने आए, घोड़ा डटा सामने आए। ज्वाला सिंह माना नहीं घोड़े की एक बात, पहुंच गया वो बाग में अपनी लगाने घात। अब तुम हाल सुनो ज्वाला का, दाखिल हुआ बाग में आज, जहाँ पर झूला था मछला का, दुश्मन डटा सामने आज, नजर घूम गई रानी मछला की, वह राजा को रही निहाल। ए घुड़सवार, कौन है तू और कहाँ से आया है? हम ज्वाला सिंह हैं, राजा ज्वाला सिंह, पथरीगढ़ के राजा ज्वाला सिंह। राजा? अरे तेरे जैसे राजा तो मेरे बलम के यहाँ जमादार और चिलमदार हैं। इस
पर जवाब दिया राजा ने मेरा नी की ले बलाय। इन बातों को तुम ना बोलो तुझको शोभा देता ना। नाम हमारा ज्वाला सिंह है राजा पथरीगढ़ का राय। मैं नहीं डरता हूँ उदल से क्यों तू दहशत रही दिखाए। जिस उदल पर तू गरजे है उसकी कोई हकीकत ना। नाम सुना तेरा मुद्दत से अब सूरत है देखी आए। छोड़ आसरा गढ़ मोहबे का अब तुम चलो हमारे साथ। खिदमतदारी करूँ तुम्हारी हरदम खड़ा रहूँ तैयार। हरदम खड़ा रहूँ तैयार। बैठी रहियो तुम महलों में तुमको कौन पड़ी परवाह। सो सो बांधी तेरी महलों में हरदम सेवा करें बनाए। जो तू रानी है सब ऊपर तुझे पटरानी देव बनाए। जो सुख तुझको मिले पथरी में ऐसा कहीं मिलेगा ना। इतनी सुनकर मछला जल गई गुस्सा भरा बदन में छा। ऐसी गर्जी रागो मच्छ की जैसे शेर तड़ेरा खाए। राजा राजा को ललकारा पाजी तेरा बुरा हो जाए। कुटिया पकड़ी क्यों होनी ने सर पर मौत पुकारी आए। सर पर मौत पुकारी आए। मुल्क में तिरियां तुझको मर गई जो मछला से इश्क लगाए। जब मोह देखेगा उदल का पीछे फिर देखेगा ना। जैसा राजा तू दीखे है मेरे बलम के चिलम बरदार। काल निकाल के मैं भुस भर दूं जो मेरा नाम मचल देना। इतनी सुनकर राजा बोला रानी सुन लो कान लगाए। कोई रोज का यह जो बन है फिर ये रूप रहेगा ना। नाम छोड़ दे अब आला का और पथरी का करो दरबार। ऐसा वक्त नहीं मिलने का लाख धरो फिर जो अवतार। लाख धरो फिर जो अवतार। इतनी सुनकर रानी मछला ने ज्वाला सिंह से कही ये बात। भीड़ ततैयों के छत्ते में राजा तुम ना डालो हाथ। नांग बसे हैं गढ़ सिर से में जिसका डसा बचे है ना। उदल उदल की गर्जों में चलती पवन बंद हो जाए। उदल उदल की गर्जों में चलती पवन बंद हो जाए। जो उदल पर तुम नाच करती हो ना कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। हम पथरीगढ़ के राजा है, राजा ज्वाला सिंह मेरा नाम है। इतनी सुनकर रानी मछला से ज्वाला ने फिर कही ये बात। सुर्खी छाई गई चेहरे पर गुस्सा भरा बदन में जाए। मछला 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 हो जाए। जान के तिरिया तुझे छोड़ू हूँ नहीं तो जमगट दू पहुँचाए। जितनी तिरिया गढ़ महोबे की सबको पथरी लू बुलवाए। बांधी करके सबको छोड़ू दाना। अगर तुझे पथरीगढ़ नहीं बुलाया तो मेरा नाम ज्वाला सिंह नहीं। गुस्सा खाकर ज्वाला सिंह ने अपनी ली तलवार उठाए। तुझे मंगा लूं मैं पथरीगढ़ जो मैं भूरी सह का लाल। जो मैं भूरी सह का लाल। रचाया ज्वाला सिंह ने जब खुश हुई शारदा माँ। हाथ जोड़ कर की पर कमला चरणों में मोटा जा। जो मनसा पूरा हो मेरी दोहरी बजाते चढ़वाए। मिला सिंहासन जब दुर्गे का मंदिर गरज गरज रह जाए। बोली चंडी तब ललकारी और राजा से कहा सुना। ऐसा कौन सा काम आ गया राजन जो काली अंधेरी रात में हमें पुकारने की जरूरत थी।
हमें किसने जगाया राजन? ऐसी कौन सी आफत आ गई जो तुम हमें आधी रात में पुकार रहे हो? इश्क में पागल हो रहा पथरीगढ़ सरदार, जब से दिल में बस गई सुगर मछल देनार। चढ़ी जवानी कुछ ना सूझे, मुझे इश्क ने लिया दवाए, नाम सुना था मैंने मछला का, अब आंखों से देखा जाए, बाग नौलखे की सैरों में अपनी तीजों रही मनाए। जैसी रानी वह मछला है ऐसी किसी देश में ना है, मेरा दाब लगा मछला से उसने कही गर्व की बात, मुझे मंगा दे मछला तू मेरी लाज तुम्हारे हाथ, बड़ा भरोसा मुझे है तेरा अब तुम मेरी करो सहाय। सुनकर बातें ज्वाला सिंह की देवी सहस दम्भ हो जाए, देवी सहस दम्भ हो जाए। इन बातों को तुम ना बोलो राजा सुन लो कान लगाए, क्या मुल्कों में तिरियां मर गई मोहबे इश्क लगाया जाए, बड़े लड़ैया मोहबे के हैं जिन घर ब्याही मचल देना। तुम्हें इश्क लड़ाने के लिए क्या मछला ही मिली है राजन? क्या तुम्हारे राज्य की नारियां मर गई हैं? राजन शायद तुम नहीं जानते, वे तुझे गधा बना के हल में जोत डालेंगे। जानते नहीं वे लोग सिद्ध गुरु अमरा के चेले हैं जिन्हें जादू की दिव्य शक्तियां प्राप्त है, उनकी तलवार के वार से कोई बचता नहीं। इतनी सुनकर राजा बोला मैं देवी की ले हूं बलाय, हाथ जोड़ कर करी खुशामद और चरणों में लोटा जाए। पहला बेटा हो मछला से वह तेरी दूंगा भेंट चढ़ाए, मुझे मिला दे तू मछला से जिंदा गुण भूलूंगा ना। इतनी सुनकर ज्वाला सिंह से चंडी बहुत खुशी हो जाए, फूल के देवी गदगद हो गई और मंदिर में नहीं समाए। गर्गी देवी तब ललकारी और राजा से कहा सुनाए, और राजा से कहा सुनाए। ठीक है राजा, तेरी इच्छा अवश्य पूरी होगी। बैठे रही हो तुम गद्दी पर तुमको कौन पड़ी परवाह, तुझे मिला दूं रानी मछला से उसका पलंग ले मंगवा। यह मन मान गई राजा के और हृदय में गई समाए। चल पड़ा राजा अब मंदिर से अपना जा दरबार लगाए, सुनो हकीकत अब देवी की जिसने डाला जलम गुजार, चार वीर जो सबसे भारी वो देवी ने लिए बुलाए। मछला को उसके पलंग समेत उठाकर ले आओ, जाओ। जो आज्ञा माता। जाओ राजा महलों में ऐश करो, रंग महल में मजा लूटो, ऐश करो। हाँ।
जल पड़े चारों गणपतरी से मोहबे कालिया ध्यान लगा, इनको छोड़ दिया रास्ते में। अब मछला का सुनो बयान, अब मछला का सुनो बयान। एक पहर बीता, दो पहर बीते, पहर तीसरा पहुंचा आए। उदल आया जब बेले से, उसने हुक्म दिया करवाए। समय ढल गया, सांझ हो गई, वक्त शाम का पहुंचा आए। करी तैयारी अब चलने की, मैं भाभी की ले बलाए। इतनी बात सुनी मछला ने, उसके दिल में गई समार। करी तैयारी अब चलने की, और डोले में हुई सवार। सज गए डोले सब सखियों के, आगे चली मचल देना। सबसे पीछे चला उदय चंद, चारों तरफ देखता जाए, चारों तरफ देखता जाए। चार घड़ी के अब अरसे में, दाखिल हुए महोबे जाए। रानी उतर पड़ी डोले से, दाखिल हुई महल में जाए। जहाँ पर सासू दिबला बैठी, वहाँ पर मछला पहुँची जाए। हाथ जोड़ कर दी पर कम्मा, चरणों में दी आशीष नवाए। देख के सूरत रानी मछला की, दिबला बहुत खुशी हो जाए, दिबला बहुत खुशी हो जाए। रोज का अरसा हो गया, जब दिन बीत गए तो चार। व्रत एकादशी का बरती थी, आला मंडली की नार। वक्त शाम का जब आ पहुंचा, चली सपर ने मछल देना। जितना जादू था मछला का, सारा उसने धरा उतार। चार वीर जो थे मछला पर, सो डिब्बे में दिए छुपार। सफर कोर कर गंगा जल से, फिर पूजा में बैठी जार। इंदल सौंप दिया सासू को, जिसका नाम दिवल देनार। सवा पहर की पूजा करके, मछला सोई पाँव पसार, मछला सोई पाँव पसार। काफिल होकर मछला सो गई, उसको रही खबर कुछ ना। सब दिन पहरा रहे उदल का, उस दिन बंगले सोया जाए। चारों वीर चले पतरी से, वह महोबे में पहुँचे जाए। आधी रात का जब अरसा हुआ, दाखिल हुए महल में जाए। जहाँ पर पलंग था रानी मछला का, वहाँ पर चारों पहुँचे जाए। सोते देखा जब रानी को, सबने मिलकर कहा सुना। जल्दी ले चलो अब पलके को, क्यों रखी है देर लगाए। कहीं जो आंख खुले रानी की, फिर कुछ रहे ठिकाना ना, फिर कुछ रहे ठिकाना ना। नहीं छोड़े चारों को, सबकी लेगी कैद कराए। यह मन मान गई चारों के, और हृदय में गई समाए। एक एक पाए को पकड़ा, और ऊपर को लिया उठाए। लेकर पलंग चले मछला का, पतरी घर में पहुँचे आए। जहाँ दरबार लगा राजा का, उसमें धरा पलंग को जाए। दो का पहरा था मछला पर, दो मंदिर में पहुँचे जाए। हाथ जोड़ कर दी पर कम्मा, और चंडी से कहा सुनाए। पलंग ले आए हम मछला का, और वह धरा बाग में जाए, और वह धरा बाग में जाए। सुन वीरों की बातों को, देवी खुश हो जाए।
ज्वाला सिंह सोया जहां देवी पहुंची जाए। पलंग ले आए हम मछला का और वह धरा बाग में जाए। इतनी बात सुनी वीरों की खुश हो गई शारदा माँ। चली भवानी अब मंदिर से और ज्वाला पर पहुंची जाए। जहाँ पर सोवे था ज्वाला सिंह दाखिल हुई बाग में जाए। मारी तो अक्कड़ जब छाती में और राजा से कहा सुना, लेना हो तो ले मछला को फिर नहीं मिले मछल देना। पलंग धरा है तेरे बाग में अब क्यों रखी है देर लगाए। इतनी बात सुनी चंडी से राजा बहुत खुशी हो जाए। राजा बहुत खुशी हो जाए। राजा गदगद हो गया और आपे में नहीं समाए। चल पड़ा राजा महल से अपने दाखिल हुआ बाग में जाए। जहाँ पर पलंग धरा मछला का वहाँ पर राजा पहुँचा जाए। देख के सूरत रानी मछला की लड्डू फूट पेट में जाए। फटी पीपड़ी जब दिन निकला वक्त सुबह का पहुंचा आए। ठंडी हवा लगी रानी को आंखें खोल खोल रह जाए। सोते सोते से उठ बैठी इधर उधर वो देखी जाए। होश बिगड़ गए रानी मछला के मन में गई सना का खाए। बिगड़ गए रानी मछला के मन में गई सना का खाए। नीचे का दम नीचे रह गया मछला सोच सोच रह जाए। अरे सैया मेरे परमेश्वर करता भली रची करता। मैं तो सोई थी महलों में यहाँ पर कैसे पहुँची आए। जगह बिरानी घूम डरानी अपना कोई समीपी ना। चेहरे की मुँह पर गई उदासी चार। पिड़ली कांप गई रानी की होला बैठ पेट में जा। दिल की बंद गई है रानी की आंसू गिरे धरन पर जाए। आंसू गिरे धरन पर जाए। ज्वाला सिंह को देख के मछला गई घबराए। बोली फिर ललकार के और ये कहा सुनाए। मुझे छूने की कोशिश मत करना वरना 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 क्या मुझे मारेगी मुझे काटेगी क्या कर लेगी मेरा। माँ कसम तुझ जैसी हसीना से मार खाने को जी चाहता है रे। क्योंकि मेरा नाम ज्वाला सिंह है। ज्वाला सिंह पथरीगढ़ का राजा ज्वाला सिंह। अगर एक साल तक मेरे पति और मेरे देवर मेरा पता नहीं लगा पाए तो जो तेरी मर्जी में आए सो करना। और याद रख एक साल तक तू मेरा भाई बन के रहेगा। ठीक है मुझे तेरी शर्त मंजूर है। एक बरस तक मैं तेरा भाई बनकर रहूंगा। उसके बाद ज्वाला सिंह नाम है मेरा। पथरीगढ़ का राजा ज्वाला सिंह। मैं अपने कान के कुंडल उतार कर यहाँ रखती हूँ। अगर तूने इसके पार आने की हिम्मत की तो तू जल के भस्म हो जाएगा भस्म हो जाएगा। Ha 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 ha
एक बरस तक मैं तेरा भाई बनकर रहूंगा, उसके बाद ज्वाला सिंह नाम है मेरा, पथरीगढ़ का राजा ज्वाला सिंह।